जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल स्टडी विद आर्मी लवर में। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो आपका 22 अप्रैल से अग्निवीर के जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो उस एग्ज़ाम में आपका जो ऑनलाइन सीई टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट है वो किस तरह से होगा। तो जानने के लिए हमारे वीडियो में बने रहे और हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो सबसे पहले आपको यहाँ अग्निपथ के इधर को सेक्शन में आ जाना है और आपको यहाँ पे देख सकते हैं आपको ऑनलाइन सीई प्रैक्टिस टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट प्रैक्टिस आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले मैं आपको टाइपिंग टेस्ट दिखा देता हूँ कैसे होगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, यस कर लेना है, फिर आपको यहाँ पे साइन इन कर लेना है। कुछ इसी तरह से आपको वहाँ कंप्यूटर में दिखेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल ड्यूरेशन ऑफ एग्ज़ाम की जो है 10 मिनट्स है। 10 मिनट में आपको जो सब कुछ जो आपको लिखने को दिया होगा वो कर लेना है। यहाँ पे टिक कर लेना है और आपको यहाँ आई एम रेडी टू बिगिन कर लेना है। फिर ऐसे आपका टाइपिंग टेस्ट शुरू हो जाएगा। आपको यहाँ पे टाइप करना शुरू कर लेना है। ये आपको लिखने को दिया जाएगा और जैसे जैसे आप सही करते रहोगे वैसे वैसे आपको यहाँ पे जो सही होगा वो हरा हो जाएगा और जो गलत आपने लिख दिया होगा वो लाल हो जाएगा। सी टेस्ट होगा वो आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप क्लिक कर लेना है, यस करके आपको आगे कर लेना है और यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आपको यहाँ पे फिर आपको यहाँ पे कैटेगरी देख लेनी है, आपको जिसके लिए अप्लाई करा होगा, जैसे जीडी के लिए, ट्रेड्समैन के लिए। तो यहाँ पे आपको अग्निवीर देखे ट्रेड्समैन कर लेंगे, गो कर लेंगे और यहाँ पे आपको साइन इन कर लेना है। फिर आपको यहाँ आगे बढ़ के आपकी लैंग्वेज सेलेक्ट करके यहाँ पे टिक कर देना है। फिर यहाँ पे आपका टेस्ट जो है शुरू हो जाएगा। जैसे जनरल नॉलेज है, लोकल लॉजिकल रीजनिंग है, जनरल साइंस है, मैथ्स है, ऐसे सेक्शन आपके होंगे। तो ऐसे आपको जो है दिख जाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल के साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हर वीडियो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो आप तक पहुंच सके। जय हिंद, जय भारत।